वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। और फ्रेंड, आज मैं आपके लिए एलईडी टीवी को रिपेयर करने की एक और वीडियो लेकर आया हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके एलईडी या एलसीडी टीवी में पिक्चर नहीं आ रही है, केवल साउंड आ रही है, तो उसको आप किस तरीके से रिपेयर करेंगे। तो फ्रेंड, जो आप अपनी स्क्रीन पर एलईडी टीवी देख रहे हैं उसके अंदर प्रॉब्लम यह है कि उसकी केवल साउंड आ रही है, पिक्चर नहीं आ रही है। और जो एलईडी टीवी है सैमसंग कंपनी का फुल एचडी 40 इंच का एलईडी टीवी है। ये इसका मदरबोर्ड है और ये इसकी पावर सप्लाई है। चलिए अब हम इसकी पावर सप्लाई की आउटपुट वोल्टेज को मेजर करना स्टार्ट करेंगे। और जितनी वोल्टेज इसकी पावर सप्लाई आउटपुट करेगी वो यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। नोटेशन में लिखा भी हुआ है कि कितनी कितनी वोल्टेज पावर सप्लाई आउटपुट करेगी। अब हम इसमें देखेंगे कि हमारी वोल्टेज जो है इसके अंदर 5 वोल्ट जो मेन वोल्टेज है इसमें पावर सप्लाई की वो आ रही है या नहीं। वो 5 मेन वोल्ट ये लिखी हुई है पॉजिटिव 5 VSP। तो इसको नापेंगे, ये तीसरे नंबर पर है 1 2 3। यहाँ से आप नापेंगे, देखेंगे 5 वोल्ट हमारी आ रही है नहीं। ये देखिए पूरी 5 वोल्ट आ रही है। और बाकी किसी और पिन पे हम वोल्ट देखेंगे, जैसे कि यहाँ 12 वोल्ट होनी चाहिए, यहाँ पे कोई वोल्ट नहीं है। यहाँ 12 वोल्ट होनी चाहिए, यहाँ पे कोई वोल्ट नहीं है। यहाँ पे भी 12 वोल्ट होनी चाहिए, यहाँ पे कोई वोल्ट नहीं है। और ये जितनी वोल्ट है, एक यहाँ 5 वोल्ट होनी चाहिए, ये पिन नंबर 4 पे, ये भी कोई वोल्ट नहीं है। तो हमारी, और इसके तीसरी पिन के ऊपर भी एक 5 वोल्ट है, यहाँ भी हमारी कोई 5 वोल्ट नहीं है, 0 है फिलहाल सारी वोल्ट। ये मेन हमारी ये 5 वोल्ट आ रही है। ये 5 वोल्ट ही कार्ड को चालू करेगी और कार्ड से ही इसको, इस पावर सप्लाई को ट्रिगर करने के लिए 2 सिग्नल निकल कर आएंगे, पावर ऑन और बैकलाइट ऑन सिग्नल। तो हम देखेंगे कि वो हमारा सिग्नल आ रहा है नहीं। पावर सप्लाई हमें लगती है हमारी ओके है फिलहाल। तो इस अब हम इसकी ये 5 वोल्ट इस कार्ड के अंदर देंगे और यहाँ पर देखेंगे कि इसके अंदर जो है हमारा पावर ऑन सिग्नल और बैकलाइट ऑन सिग्नल आ रहा है या नहीं आ रहा। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसको लगा देंगे वापस इसी में ही, ये हमने लगा दिया और इसको मेन कार्ड में लगाएंगे। और यहाँ हम देखेंगे कि हमारे 5 वोल्ट यहाँ पे आ रहे हैं या नहीं। अब ये कौन सी वायर है? पीली। ये जो पीली वायर है ये हमारी 5 वोल्ट की वो है। ये देखिए ये 5 वोल्ट हमारी आ रही है। और ये जो सफ़ेद वाली 2 वायर है, इसके अंदर एक बैकलाइट ऑन सिग्नल है और दूसरा जो है पावर ऑन सिग्नल है। यहाँ पे कोई सिग्नल नहीं है। और इनको यहाँ पे नापेंगे, ये हमारी यहाँ आ गई, ये तीनों तार हमारी यहाँ आ गई। इसमें हमारी यहाँ पे ये 5 वोल्ट हमारी ये आ रही है। ये बैकलाइट ऑन सिग्नल, पावर ऑन सिग्नल ये हमारा यहाँ नहीं आ रहा है। लेकिन अभी हमने इस सेट को ऑन नहीं किया। अब इसके पावर स्विच के जरिए हम इस सिग्नल को ऑन करेंगे। यहाँ हमारी जो है ये पावर आनी चाहिए। ये यहाँ ये इसका पावर स्विच है। जैसे ही हमने ऑन किया यहाँ पे ये हमारा पावर ऑन सिग्नल आ गया और ये हमारा, ये दोनों सिग्नल हमारे आ गए, पावर ऑन भी और बैकलाइट ऑन भी। इसका मतलब हमारा जो कार्ड है वो बिल्कुल ठीक है। अब ये बैकलाइट ऑन सिग्नल आने के बाद हमें इस बात का पता चल जाएगा कि हमारी 12 वोल्ट और बाकी जो 5 वोल्ट है वो सब आ गई होंगी। उसके लिए हम सबसे पहले इसकी 12 वोल्ट चेक करेंगे। ये देखिए 12 वोल्ट आ गई हमारी। ये दूसरी 2 + 12 वोल्ट है, एक यहाँ पे, ये हमारी आ गई 12 वोल्ट। उसके बाद ये आ गई हमारी
दूसरी 12 वोल्ट है ये। उसके बाद एक 5 वोल्ट हमारी पिन नंबर 4 पे थी, ये भी देखो हमारी 5 वोल्ट आ गई। इसके नीचे 3 नंबर ये पहले ही आ रही थी, ये भी हमारी आ गई। उसके बाद इधर ये 5 वोल्ट थी हमारी, ये 5 वोल्ट भी हमारी आ गई। यानी कि ये साबित हो गया कि हमारा ये कार्ड भी बिल्कुल ठीक है और ये पावर सप्लाई भी बिल्कुल ठीक है। अब इसकी बैक लाइट को चेक कर लेते हैं। बैक लाइट के हम देखेंगे यहाँ पे बैक लाइट ऑन करने की पावर आ रही है नहीं। ये हमारी बैक लाइट को जा रही है, कोई वोल्ट नहीं है यहाँ पे भी कोई वोल्ट नहीं है, ये कोई वोल्ट नहीं है, कोई वोल्ट नहीं है। ये हमारी अर्थिंग वाली वो है ब्लैक, इसमें भी कोई वोल्ट नहीं है। इसका मतलब जब यहाँ पर वोल्ट ना आने का मतलब है कि हमारा इन्वर्टर कार्ड ये काम नहीं कर रहा। हो सकता है हमारी बैक लाइट ठीक हो, तो ये हमारा इन्वर्टर कार्ड में इसमें ख़राबी हो सकती है। तो हमारे पास ऑप्शन है, या तो हम इसको जो है चेंज करेंगे और या इसी को ही रिपेयर करेंगे। पहले इसको ओपन कर लो आप, और ये 4 पिन खोल लें। ये मेन एसी को ओपन कर दिया, और ये हमारा इन्वर्टर कार्ड ये बाहर आ गया। ये देखिए सबसे पहले तो आगे देखो ये जला हुआ है हमारा, ये यहाँ से ये बोर्ड जला हुआ है, यानी कि कहीं कुछ इसमें डैमेज हो गया। देखिए हमारा जला हुआ है यहाँ से, यानी कि ये SM ट्रांसफार्मर की जो पिन है जिसके ऊपर हमारी मेन वोल्टेज आएगी, ये पिन जो है हमारा ब्रेक हो गया। ये देखो पूरा जल गया है ये प्रिंट। तो हमें इसको लगाना होगा। सबसे पहले हम इसको लगाएंगे। फ्रेंड जैसे ही हमने इस वायर को लगाया हमारा टीवी चलना स्टार्ट हो गया। तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज़ शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों आप हमारे चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं, उससे कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर रिसीव करना चाहते हैं, फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद, अस्सलाम वालेकुम।